की आ रही है बस। गाली की आवाज आ रही है। गाली कैसी आवाज आ रही है? आवाज आ रही है। मंदिर और से आ रही है या अंदर से आ रही है? तेरे अंदर से आ रही है। तेरे अंदर से आ रही है। ठीक है। कहाँ है इसके पापा? मैंने एक दवाई दी थी इसमें नाक में डालने वाली, इस लाली के लिए एक दवाई दी थी। डाली बेटा? हैं? क्यों? अभी दी ना, नाक में डालने कहाँ दी? इसके जो है बहुत तगड़ी बीमारी है इस पर। जो दवाई मैं दे रहा हूँ इसके कंटिन्यू डालनी शुरू कर दो, सुबह शाम। और अभी लो, मैं अभी प्रमाण भी दिए दे रहा हूँ। कहाँ है भैया तेजू? इस लड़की के जरा दवाई डालिए। इस लाली की मम्मी का कितना दर्द है अब? तो है दर्द। है दर्द। कितना दर्द है अब? अभी है, ऐसा ना ऐसे करूँ, कैसे? ऐसे गर्दन घुमाती हूँ ना, ये दर्द होता है। अजी वैसे बताओ तुम मुझे, वो तो मतलब नाड़ ऐसा करने से दर्द है? हाँ जी, हाँ जी, है? हाँ जी। आँख नीचो। आप देखियो अपनी नाड़ को। अब कितना है? अभी आराम ना है। आराम ना है? एक मिनट रुक जाओ। अब देखो, है दर्द, है जी। अब कितना है? अभी तो 1% ही, हैं? 1% ही आराम है। 1% कितने के हैं? बस जैसे 1% कितने के हैं ये बताइए। मतलब ये जो परसेंट चल रहा है मैं परसेंट वाले से पूछ रहा हूँ, 1% कितना है? 10 में से 1। कितने में से 1% है आराम? बस थोड़ा सा ही ढूंढना होगा। भाई पता तो लगे कि उस लड़की ने परसेंट बोल दिया था, अब सभी परसेंट बोल रहे हैं। अब ये बताइए 1% कितने में से हुआ है तुम्हें आराम? ऐसा है 10 में से, जैसे है? 10 में से 1%। ऐसे कर रहे हो ना आप। ये हो रहा ये गर्दन हल्की होने लगी, मुझे बता रहा है। हल्की हुई है। मैंने एक ही बात कही थी, जितना आराम हो उतना ही बताना, ना तो फालतू बताना ना कम बताना। और मैं यहाँ यूँ देख रहा हूँ, अभी 2-3 को देख चुका हूँ कि ये चाह रहे हैं कि बिल्कुल रेडी हो करते हैं आज ही, फिर दोबारा कर्म ना बता दें, कुछ आगे का नियम ना आ जाए हमारे सामने, है नहीं, हम बिल्कुल ओके हो जाएं। ऐसा नहीं है, भजन तुम्हें जरूर करना पड़ेगा थोड़ा का ना। ये तो मैं ये दिखा रहा हूँ कि कर्म करने से ऐसे ठीक हो सकते हैं। अब नाड़ हल्की होगी, अब कितना आराम है बताइए? नाड़ तो है? अभी दर्द इतना ही हो रहा, नाड़ तो हल्की है, ऐसा तो घूम रही है। पर दर्द अच्छा कम लाली अब बैठी हो जा। कितनी आवाज आ रही है गुड़िया तुझे अब? हैं? अभी तक तो नहीं आई। अभी तक नहीं आई है? क्या कह रही है? और अभी 2 मिनट पहले तो आ रही है बेटा, अब नहीं आ रही? अभी तो नहीं आई। पहले आ रही थी दवाई डालने से पहले। हाँ जी, है? हाँ जी। 2 मिनट और लेटी रहे, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी भैया लड़की। और नहीं, इसको मेंटल घोषित कर देंगे डॉक्टर भी। रिपोर्ट इसकी नॉर्मल आएगी और इसकी दिमाग की नसों में गड़बड़ हो चुकी है। दवाई डलते ही वो चीज खत्म हो गई है। एक बूंद और डाल दे भैया इसका। अब इसकी मम्मी से पूछो कितना दर्द है।
अभी है दर्द, है? है दर्द। अब दर्द कितना है? आधा दर्द है, आधा है? आधा हो गया। कितने में से आधा है? मतलब जैसे 10, ये मुझे बताइए ना, कितने में से आधा है? मतलब जो है 100% में से 50%। है? 50। 100 में ये भी दर्द है, ये 100 में से 50 है। ना, ये भी। ये मंदिर के सामने हिंदू धर्म में झूठ कब से बोलने लगे हैं लोग? काय को बोलेंगे तो बताओ। झूठ क्यों बोलते हो? ना, अब सच्चाई बताओ, तुम्हें मैंने बिल्कुल भी आराम नहीं करा तो तुमने आराम कैसे बता दिया? कि सब कर रहे हैं तो हम भी हाँ हाँ करे जाओ। गर्दन तो घूम रही हैं? है, गर्दन ऐसा ना हो। जब मैंने इनको बिल्कुल भी नहीं करा तो इन्हें कितना झूठ बोल रही है मंदिर में। ये भेड़ा की चाल है, इसको कहते हैं। अब मैं आराम करके दिखा रहा हूँ इन्हें। चलो भैया बोलो जरा। एक अगर तू कह दे मेरा दर्द है तो सारे एक तो तुम देवता हो, दूसरे एक तो तुम देवता हो, हरे चाकली अब देखो बीवी, अब देख जाकर अब आराम है। वो आराम नहीं है? हुआ तो वहां बैठो, ऐसे हो आराम। चलो जी बोलो।